बात करें इस ट्रेन की तो ये जाने वाली है दादर से चलकर भुज को जाने वाली ये ट्रेन सूरत के रेलवे स्टेशन पर आ चुकी है। और दूसरी बात करें तो सूरत रेलवे स्टेशन की ये सबसे ज़्यादा बिजी रेलवे स्टेशन में से एक माना जाता है और यहाँ पर डायमंड सिटी के नाम से सूरत को जाना जाता है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर कपड़े की कारोबारी बहुत ज़्यादा है और कुछ ही समय में ये ट्रेन जाने वाली है सूरत रेलवे स्टेशन का। और इसका स्टॉप यहाँ पे 5 मिनट का स्टॉप है, इससे ज़्यादा स्टॉप इसका है ही नहीं। दिल्ली का आएगा ना, पता नहीं है दिल्ली का आएगा।